हेलो अस्सलाम वालेकुम। मैं खालिद 5 स्टार से थोड़ी देर आधा घंटा हो गया है मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैं कंप्रेसर लगा रहा था। सॉरी, बीच में वो फ़ोन मेरा बंद हो गया था तो इसकी वजह से माज़रत है। और हमारी फ्रिज बिल्कुल रेडी हो चुकी है। ये देख रहे हैं कि बिल्कुल फ्रिज चल रही है, अभी ऑन है, कोई मसला नहीं है फ्रिज में। ये ड्रायर है इसका, ये कंप्रेसर है, डिस्चार्ज शक्से में डिस्चार्ज, और ये लाइन जा रही है। तो ये रेड कलर की आप कोई सी भी लाइन लगा सकते हैं इसमें। और ये देख लें, ये हमारी गेज है, सही है। अभी कंप्रेसर ऑन है, 5 का प्रेशर है। और ये हमारी गैस है, इसके ऊपर लिखा भी हुआ है 134। ये 134 है जो ये फ्रिज की गैस है। और इंशाल्लाह मैं कल जो वीडियो अपलोड करूँगा एसी के बारे में, कि आप एसी कैसे फिट कर सकते हैं या उसमें कोई मसला है तो आप कैसे उसे चेक कर सकते हैं। और दूसरी बात यह है कि मैं आपको कल ही एक एम्पेयर मीटर के बारे में बताऊंगा कि आप एम्पेयर मीटर कैसे चेक कर सकते हैं। और इसके अलावा और भी बहुत सारा एसीज़ मेरे पास रखे हुए हैं। तो अगर कोई एसी में मसला होगा तो इंशाल्लाह मैं बहुत ही जल्द वीडियो अपलोड करूँगा। अभी तक तो हमारा एक ही फ्रिज ही तैयार हुआ है, छोटे वाला 1.6 का कंप्रेसर है, और उसके बाद ये वाला कंप्रेसर है, और ये वाले हमारा फ्रिज है। आप देख सकते हैं ये वाला हमारा फ्रिज है, क्योंकि अभी इसकी सफाई वगैरह करूँगा कल मैं, तो फिर ही कल मैं इसको बनाऊँगा। बना के तो फिर इंशाल्लाह मैं आपको वीडियो अपलोड करूँगा। इंशाल्लाह बहुत ही जल्द काम होगा। और सुबह के टाइम पे ही कोशिश करूँगा कि आपके लिए अच्छी से अच्छी वीडियो अपलोड कर सकूँ। और लिहाजा अभी तो फ़िलहाल मैंने ये काम कर दिया इस फ्रिज का। और कल है जो मैं आपको प्रॉपर जो वेल्डिंग सेट वगैरह है उसको बत्ती वत्ती जला के आपको दिखाऊंगा मैं कि कैसे हम फ्रिज का काम कर सकते हैं और कौन कौन सा पाइप कहाँ पे लगाना है। इसका ड्रायर है जो, इसको फ़िल्टर भी बोलते हैं, ड्रायर भी बोलते हैं, इसको चार्जिंग लाइन बोलते हैं, इसको जिस पे ये चार्जिंग लाइन लगी इसको पिन वॉल बोलते हैं। और हमारा फ्रिज बिल्कुल ओके है, रेडी है। तकरीबन कोशिश ये कीजिएगा कि अगर अभी आप ये मीटर देख रहे हो, अगर ये हरे पे आता है, ये जो हरे का निशान आ रहा है, तो अगर इस पे आता है तो अगर इस पे आए तो आपका फ्रिज चौक हो रहा है। और लिहाजा ये आप किया करें कि इसको पहले फ्लैश वगैरह कर लिया करें फ्रिज को, और फ्लैश करके जो इसका एक ड्रायर है वो उसको लाजमी चेंज करें, क्योंकि ड्रायर जब तक आप चेंज नहीं करोगे, आप जितनी बार भी गैस डालोगे तो गैस आपकी लीक हो जाएगी, ख़राब हो जाएगी, ज़ाया हो जाएगी गैस आपकी। और ये जो है आप देख रहे हो कि छोटी सी कैपिलरी, मैं दिखा दूँ आपको। ये कैपिलरी है जो इस वजह से लगाई है मैंने, क्योंकि हमारे पास कंप्रेसर नहीं है वैक्यूम करने के लिए। एसी का बना था जी।
सर्किट खराब है इसका। बताया हैं? बता बता दिया मैंने, रख भी दिया है वहाँ पे। हाँ उधर सर्किट रखा है। ये रहती है। हाँ ये वाला। तो खराब है सर्किट है तो क्या बोला बोला कौन से फ्रिज बना दे। हाँ तो ये करूँगा और क्या करूँगा। ये तो फिलहाल अभी एक ही बनेगा फ्रिज, एक ही बनेगा आज की डेट में, दोनों थोड़े बन जाएंगे। ज़रा चेक करो फ्रिज, पता चल जाएगा। नहीं खैर वो उसकी वजह से नहीं ना बंद हो रहा, वो इधर से नीचे वहाँ से ऊपर है। हाँ लगाओ अंदर। वीडियो भी अपलोड हो रही है। किस नाम पे चैनल है? खालिद 5 स्टार लिखोगे आ जाएगा। निकलेगा। यूट्यूब है ना, वहाँ पे सर्च मारो खालिद 5 स्टार आ जाएगा। कंप्रेसर की आवाज़ नहीं है बिल्कुल भी। सुन कंप्रेसर आ रही आवाज़? नहीं आएगी बिल्कुल। सुन आवाज़ है, कंप्रेसर की कोई आवाज़ नहीं है। कूलिंग ऐसी ज़बरदस्त हो रही है। देखो ये बस ये यहाँ तक ही आएगी गैस इसकी। ये गैस है जो इसकी यहाँ तक ही आएगी, और ज़्यादा गैस नहीं डलेगी इसमें। जी भाई लोग सॉरी, दोस्त आ गया था मेरा। तो जी ये है जो, अगर हमारे पास कंप्रेसर नहीं होता है तो हम जो इसको क्या करते हैं कि इसको यहाँ से एक होल मार के छोटा सा सुराख मारते हैं। ये पाइप है, तार नहीं है, ये बहुत ही पतले या पाइप है जो ये अंदर जा रहा है कूलिंग कोइल के अंदर। ये वाला पाइप है जो ये देख रहे हो आप, जो ये अंदर जा रहा है। इसके साथ ये इधर ज्वाइंट लगा हुआ है कहीं, ये रहा ज्वाइंट इसका। अगर आप देखोगे तो आपको बिल्कुल नज़र आएगा। अगर आपके घर पे फ्रिज है तो उसको भी आप चेक कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है। ये अंदर जा रहा है जो आपका कूलिंग कोइल है, उसमें अगर आप कान लगा के आवाज़ सुनोगे तो वो आवाज़ आएगी सर, ऐसी आवाज़ आएगी। और इसका वैक्यूम करने के लिए है, जो भी हो वो इसमें हवा वगैरह भरी होती है तो वो निकल जाती है। और फिर हम इसमें 1000 डालते हैं। ये 1000 की बोतल है हमारे पास, तो 1000 थोड़ा सा डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है, क्योंकि इसमें
फिल्टर में दाने होते हैं वो उसको 1000 पिलाना होता है ताकि वो गीले हो जाएं, ताकि वो जो हमारी गैस चल रही होती है अंदर तो वो उसमें ऑयल वगैरह आता है तो वो जो दाने होते हैं केमिकल ही होता है एक का, तो वो दाने हैं जो वो अपना काम शुरू करना कर देते हैं क्योंकि वो गीले होते हैं, और जो ऑयल वगैरह वो पकड़ता है वो अंदर कूलिंग कॉइल में नहीं जाने देता। कूलिंग कॉइल में जब ऑयल अगर आप फ़िल्टर नहीं लगाओगे तो आपका है जो कंप्रेसर ख़राब भी हो सकता है, क्योंकि इसको लगाना बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है ये हिस्सा। ये फ्रिज का आप समझ लो कि दिल है, ऐसा है ये। ओके, अल्लाह हाफिज़। अगर हमारा चैनल अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को दबा दें। यार ज़्यादा कुछ भी नहीं, मुझे सिर्फ़ और सिर्फ 1000 लाइक चाहिए, तो वो आप जल्दी से जल्दी लाइक कर दीजिएगा। और कल इंशाल्लाह मैं जो 11-12 के बीच में मैं इंशाल्लाह है जल्दी आपके लिए फ्री का एसी का है जो आपको सिखाऊंगा काम कि आप एसी है जो कैसे बना सकते हैं। अगर कोई एसी में मसला है तो आप कैसे चेक कर सकते हैं, यही सारा सामान है, कुछ भी नहीं करना है आपको। ओके, अल्लाह हाफिज़।